रेगिस्तान की तपती रेत में एक चालाक बंदर पानी की बोतल लेके कूद रहा था। अचानक पीछे से भूखा शेर दहाड़ता हुआ आया। आज तू ही मेरा लंच है। बंदर डरने के बजाय हंस के बोला, शेर भाई रुक जाओ, पहले उस हरे मॉन्स्टर को देखो। तभी जमीन कांप उठी। हल्क पहाड़ जैसा आया और जोर से चिल्लाया, हल्क एंग्री। शेर थोड़ा घबरा गया पर अपनी हिम्मत दिखाने आगे बढ़ा। हल्क ने एक ही जंप में रेगिस्तान का टीला उठा के फेंक दिया। रेत का तूफान छा गया। बंदर मौका देख के हल्क के कंधे पे चढ़ गया और बोला, भाई सेल्फी। शेर पूंछ हिला के भाग गया। रेगिस्तान में सिर्फ हल्क की हंसी और बंदर की तालियां रह गई।